मुबारक भाई, कैसे हो आप? कैसे हो? भाई ने क्या मुझे चलानी आती है, हमने कहा चलो राइड करो। क्या हुआ भाई की वाह टाइट हो गई है। टाइट हो गया वाह। ओए ओए नो दौड़ गई। ओ वे गड्डी च ओए लड़ाई हो गई। चल दोबारा। ईद मुबारक, खैर मुबारक। ठीक हो? ठीक है। कौन है ये? पब्लिक है। एक मिनट इधर। ईद मुबारक। चेक करो तेरा गोलगप्पे वर्गा तेरा मुंह है तो तू गोलगप्पा खाना है पूरा। ये का मुंह ही इधर पूरा मुंह खोल के बखा। तू क्यों नहीं मिल रहा? अच्छा अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अस्सलाम वालेकुम जी, वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। तो कैसे आप लोग? आई होप यू विल बी फाइन गाइस। आपको मेरी और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से ईद मुबारक। ईद मुबारक हो यार आप सबको। और आज का सीन कुछ ये है भाई, मैं ईद वाले दिन भी ना 1:30 बजे सो कर उठ रहा हूँ। सीन कुछ ये है, चांद रात वाला भी लोगों पर आ रहा होगा, वो देख लेना। चांद रात वाले भाई, चांद रात को मैं पूरी रात जागता रहा हूँ। अपने दोस्त की दुकान पे ना बैठे रहे हैं, एंजॉय करते रहे हैं। नमाज़ पढ़ के, ईद की नमाज़ पढ़ के आगे मैं सो गया था भाई। फिर मुझे होश नहीं रही मैं किधर पे आया किधर नहीं। सो कर अभी भाई कोई आधा की घंटा हुआ उठा हूँ। अभी फ्रेश वगैरह होते हैं, कपड़े वगैरह चेंज करते हैं, फिर दोस्तों से मिलते हैं। फराज और स्नैन तो भाई हमें मिलेंगे नहीं क्योंकि वो बने हुए हैं आज कसाई भाई, मालू कमाएंगी अगले। तो पैसा ही पैसा उनके पास होगा आज। तो हम भाई उमैर को पकड़ते हैं, साथ दोस्तों वगैरह से मिलते हैं, साथ में आपको दिखाते हैं। आज का व्लॉग पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है? सो लेट्स सी एंड कम विद मी। तो भाई साहब रेडी हो गए हैं। रेडी क्या हुए हैं यार, अच्छे भले मैंने कपड़े प्रेस करवाए थे तो ना उमैर भाई भी आ गया। उमैर भाई अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक भाई, कैसे हो आप? कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो उमैर भाई ने मुझे कहा कि यार पेंशन बाद में पहले, अब टाइम नहीं है, ऐसे ही चलते ज़रा जाना था यार। ऊपर से गर्मी आपको क्या ही बताऊँ। गर्मी चेक करो यार, सूरज फुल ऊपर तप रहा है इस टाइम। तो अभी यार फराज और हसनैन भाई कुर्बानियाँ करने गए हुए हैं। वैसे देख लेते अगर फ्री हो गए हुए तो उनसे भी मिलते हैं जाकर। तो अभी ज़रा एक जगह पे कज़न की तरफ भी जाना है, तो लेट्स सी एंड कम। तो भाई अभी हम वसीर खान की मंजिल के अंदर आए हैं, थोड़ा कुछ शूट करने। और पकड़ पागल उठाया जाएगा, तू क्यों कुट पवानी है मैनू करो। तो यार इधर मैंने कहा 2-3 तस्वीरें उतारने हैं मैं यार। इधर तो सन्नाटा ही बड़ा, गर्मी बड़ी है, कोई है ही नहीं इधर। छोटी ईद पे तो बहुत रश था। चलो 1-2 तस्वीरें उतारते हैं। 2000 years later। तो भाई हमारा शूट बहुत ही बेकार किस्म का हुआ है। मैंने इतनी बड़ी तस्वीरें उतारी हैं। अभी ये आपको मैं गली दिखाता हूँ यार। ये गली का साइज आप चेक करें, ये है अंदरून लाहौर। ये मेरे पप्पू का घर है, ज़रा फुल हॉरर मूवी, फुल हॉरर घर है। इधर आप देखो यहाँ कितना हॉरर सीन है यार। रात के टाइम बंदा अकेला नहीं आ सकता। चलो चलते हैं ऊपर, आगे चलें भाई। अभी आए हैं हम अपनी पप्पू की तरफ, आकर बैठे ही हैं। तो मैं देखो मेरी कज़न कैसे आम खा रही है। इधर आओ उमैर भाई। अब कितना घूमना है यार, सारी ईद खराब हो गई है। इस चीज़ पे तो हम रिश्तेदारों के घर ही घूमने जा रहे हैं यार। अपने इंजॉय अब रात को होगा, पूरा भी लोग एंड तक देख रहा है, ठीक है? इधर आ ईद मुबारक कह दो मत। आम खा लो पहले। रैनी ईद मुबारक, ईद मुबारक। ईद है आज, ईद है। बाय बाय कर दे, बाय बाय कर दे, बाय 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 बाय। चला जा बहुत ठीक है। तो भाई बच्ची की तरफ से भी आपको ईद मुबारक। और ये घोड़ है कूलर के पीछे छुप रहा है, ये बड़ी शैतान है।
तो यार अब इधर से चलते हैं, अब जरा थोड़ी दूर कम होती है ना, तो फिर निकलते हैं, तो फिर आपसे मिलते हैं। तो भाई हमें मिलने आया है एक और भाई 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 ईद मुबारक, कैसे हो? ठीक हो? इसको भी मिलो ही, इसको भी मिलो भाई। ईद मुबारक, खैर मुबारक। डर गई, ये डर गई, ये डर गई, ये डर गई। ठीक हो? ठीक है। कौन है ये? पब्लिक है। एक मिनट इधर, ओए इनको क्या, मैं हमारी वीडियो लाइक करो, वीडियो लाइक करो। तो भाई ठीक है, चलते हैं फिर अब घर। चले भाई, चलो उठ जाओ, आपका दिल ही नहीं कर रहा उठने का। चले, इसको ईद मिल साई, साई इसको ईद मिलूँ मैं को, मुझे नहीं, ओ मुझे नहीं, मेरे साथ अन्याय हुआ है। उसको मिल, इसको ईद मिल, इसको भी मुझे मिला यार। कोई बात, तू क्यों नहीं मिल रहा? अच्छा लड़ाई होगी, चल दोबारा दोबारा दोबारा। ओए इधर पागल, जूती दे दिखा रहा से, दोबारा से। हाँ ये ऐसे नहीं करना चाहिए पागल। ठीक है चलना, ओके बाय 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 बाय, नहीं चला, बाय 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 बाय। मेरे घर कब आओगी? फिर आपको व्लॉग में बनाऊँ। नहीं आना? नहीं आना। नाराज हो गया? इधर आ। ओ भाई एटीट्यूड एटीट्यूड। ठीक है भाई, ठीक है भाई। इधर गुड बाय कहते, बाय बाय कर दो, बाय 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 बाय। तो भाई ठीक है, मिल जाओ वापस बाइक चलते हैं। लास्ट लिया कि कब मिलूँ। तो भाई अभी घोड़े पे बैठने लगे, घोड़ा निकलने लगा। मैं गया हाँ मगड़ा मा मगर हाँ आ जा। तो भाई फर्स्ट टाइम बैठा हूँ घोड़े थे। ओए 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 ओए। भाई चलाना नहीं आता अपने आप की दौड़, फड़िया ही होया भाई। फर्स्ट टाइम है मेरा, अजीब ही लग गया। तो भाई दिल्ली गेट में वाइट वाइट घोड़े की सवारी हो रही है। घोड़ा घोड़े के ऊपर बैठा होगा, मेरा टेढ़ा मेरा क्यों हो रहा है? कहाँ सट्टेगा तेरी है? नहीं नहीं, ये भाई अहमद वापिस आ गया। वो सामने देखे, वो सामने आ गया है। वो अहमद साहब ने रस्सी छड़ दी थी। वो चेक करो यार, चेक करो चेक करो। यार ट्रैफिक बड़ी गुजरी है। अहमद को कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? देखो बाबा जी, चेक करो चेक करो चेक करो। यार इतना सुस्त घोड़ा था यार, भाग नहीं रहा था। इधर एंड पे आके उसने सारा भगाया ये खुशके ने। तो यार अभी इतनी पैरी मैंने वीडियो बनाई। ये भाई हमें मिले, क्या नाम है यार आपका? अहमद। मेरा नाम भी अहमद है, दोनों भाई सेम सेम। हाँ आ गए हो, लेनी है तुमने? हाँ करनी है हॉर्स राइडिंग, इसको भी कराए फिर। ये बच्चा मुझे टिप्स दे रहा था कैसे करते हैं हॉर्स राइडिंग, कैसे भगाते हैं। आता है भगाना? चुप कर रे, चुप चुप खामोश। वीडियो देख ली ना, फोटो पहनी है। चुप। तो और बताओ, भगाना आता है? इधर ही रहते हो? मैं वहाँ पे सीढ़ी होती है, वाला बता रहा था मैं। चलो फिर तुमने लेनी है करनी है हॉर्स राइडिंग। चलो आओ चलो। बंद कर दो। उमर तुझे तो आता है चलाना, चला गया हुआ। अभी भाई की हवा टाइट हो गई है। उमर क्या हो गया?
भाई ने क्या मुझे चलानी आती है, हमने कहा चलो राइडिंग करो। क्या हुआ भाई की वाह टाइट हो गई है। टाइट हो गया वाह। बस हवा निकल गई। ओए ओए नो दौड़ गई ओ वे गड्डी च ओए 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 उमैर ये क्या मैच ला ले तू। तुम्हें आता है? जी 2,000 years later. तो गाइस अभी हम आए हैं शाला मार्केट गोलगप्पे खाने। उमैर भाई खिलाने लगे अब गोलगप्पे हैं। उमैर हॉट राइडिंग करके कैसा लगा था तुम्हें? डर के रहा था तू तो रोना शुरू हो गया था। पागले रोना शुरू हो गया। गोलगप्पे जैसा तेरा गोलगप्पे वर्गा तेरा मुंह तो तू गोलगप्पा खाना है पूरा ये का मुंह ही इधर पूरा मुंह खोल के बखा। समझ रहे हो ना? तू खोल के दिखा तू कल का ये इसने मेरा सर खाया हुआ था गोलगप्पे खाने तुझे पता है लड़कियां खाती हैं गोलगप्पे? नहीं ऐसे तो नहीं होता अच्छा यार एक बात बताएं हम ना कसम से ये मेरी पहली ईद है जिस ईद में मेरा दोस्त मेरा फराज मेरे साथ नहीं है। मतलब कि दुनिया में है ये ना तुम्हारा फर्क है दुनिया में है लेकिन मेरे साथ नहीं है कुर्बानियाँ करने गया हुआ है। कोई नहीं रात को मिलेंगे उससे रात को फिर उसके साथ शुक्र मेला लगाएंगे। ब्लॉग थोड़ा लंबा हो जाएगा पर देखना यार लास्ट में ठीक है उमैर भाई। तो अब गोलगप्पे आते हैं तो फिर आपको चेक करवाते हैं कैसे है उमैर की पसंदीदा खुराक। लेट्स सी। तो भाई आ गए हैं गोलगप्पे। ओ यार उमैर इतना भर लिया है। ओहो तो चलो जी पहला उठाते हैं और चेक कराते हैं आपको। ओ यार भाई मजा आया। कैसा लगा मैं मजे का खट्टे के साथ खाया ऐसे खाई जा रहा है। तो भाई थक के आ गए हम भाई अब घर और रात भी हो रही है और फराज भाई का पता किया फराज भाई अभी तक नहीं आए तो खाना खाने लगे हैं यार। गोश्त आपको बकरा ईद है बकरा ईद है आपकी 2-3 हफ्ता समझ लो गोश्त ही गोश्त चलना है। मैं गोश्त खा करा के जाना है महीना गोश्त ही चलना है 2-3 महीना चलना है। अब ये बकरा है यहाँ बैठा है बकरा है बकरा तुम्हारा बकरा जो सा कुर्बान हो गया अच्छा है तेनू किंज पता भाई शक्ल नहीं पता चल चलो देख यार शक्ल तो किंज पता लग गया का गोश्त है नहीं यार भाई बकरे का लिख के रखवा ले मैं खा के चेक कर दे तो ओहो हाँ जी वेरा है बकरा वेरा है भाई बकरा भाई वेरा है। अच्छा चलो यार बकरा ही है छोड़ो। चीटिंग करता है तू चीटिंग करता है तू। तो गाइस अभी फराज की तरफ आए थे और फराज साहब तो भाई फुल सही हुए उसके ना अंगूठी पे लग गया चोट। ये तो मिली थी उससे जब आया था भाई खून हुआ था उसकी अंगूठे पे चोट लग गया तो वो इस टाइम रेस्ट कर रहा है। मुझे मेरा यार मिला है हसनैन भाई ईद मुबारक मिले मेरा यार मिले किसे दा हो गया कि जानवरा दा हो गया गंदा खून हो गया आया हुआ था ना तो हो गया मिली हूँ मैंने। तो इसकी हालत देख सकते हो फुल नींद में। सो जा यार घर जाके रेस्ट कर कल मिलते हैं ठीक है। तो यार इधर मैं लोग को फुल स्टॉप लगाता हूँ। आई होप आपने वीडियो एंजॉय की होगी। हमने ज़रा भी नहीं एंजॉय की यार बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया यार ईद का। तो हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखना। अल्लाह खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया।